अगर आपको अपनी वीडियो प्रोफेशनल बनानी है तो अच्छी एडिटिंग और बेस्ट क्रिएटिंग के साथ-साथ एक और चीज़ होती है जो बहुत ज़रूरी होती है और वो है साउंड इफेक्ट। फिर चाहे आप कॉमेडी वीडियो बनाते हो या फिर हॉरर वीडियो बनाते हो या फिर गेमिंग वीडियो बनाते हो या फिर मेरे जैसा टेक वीडियो बनाते हो। हर कैटेगरी के हिसाब से अलग-अलग साउंड इफेक्ट होते हैं और साउंड इफेक्ट का यूज़ करके आप अपनी वीडियो को प्रोफेशनल बना सकते हो। तो साउंड इफेक्ट को अपनी वीडियो में कैसे सही तरीके से यूज़ करते हैं, इस पर मैंने एक डिटेल वीडियो बना रखा है। आप मेरे यूट्यूब चैनल पे जाके ये वाली वीडियो देख सकते हो। इसमें मैंने स्टेप बाय स्टेप बताया कि साउंड इफेक्ट का यूज़ करके आप अपनी वीडियो को कैसे प्रोफेशनल बना सकते हो और कैसे सही तरीके से साउंड इफेक्ट ऐड करते हैं। तो अभी जाओ मेरे यूट्यूब चैनल पर ये वाली वीडियो देखो, बट उससे पहले इस वीडियो को लाइक करके मुझे फॉलो कर लो ऐसे और अमेजिंग वीडियोज़ के लिए।